गर्मी बहुत थी, तो किसान और तोता आम का जूस पीने बैठ गए। लेकिन जूस खत्म होते ही किसान बोला, पेट तो अब भी खाली है रे। तोते की सांस अटक गई। तोता भागा भागा गया और आम का बीज बो दिया। फिर रोज सुबह उठकर पानी डालता, धूप में पंख जलाता और सोचता, जूस के लिए जान दे दूं क्या। कई दिन बाद वो छोटा सा पौधा एक बड़ा आम का पेड़ बन गया। तोता ट्रैक्टर में भर भर के आम ले आया और बोला, लो मालिक, पूरे गांव का रस निकाल लो। किसान ने झट से आम का जूस बनाया, गिलास उठाया, पर बेचारा तोता एक कोना पकड़ के रोने लगा। बोला, फिर से किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।